ओह, एक्सक्यूज मी। यू आर एक्सक्यूज्ड। अरे आज शिवा सीगल नहीं, ब्लैक डॉग हो तो लाओ। वो भी हाजिर है सर। ये देखिए। फैंटास्टिक, बोलो। श्योर। अमा यार, आज क्या हो गया तुम्हें? शिवा सीगल की जगह ब्लैक डॉग? जिस दिन मैं कोई गोरी तितली देख लेता हूँ ना माधुर, मेरे खून में सैकड़ों काले कुत्ते एक साथ भौंकने लगते हैं। उस दिन मैं ब्लैक डॉग पीता हूँ।